नमस्कार दोस्तों, भारतीय आयुर्वेद समाधान चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सर्दी जुकाम के विषय में। लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है वह सबसे पहले नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, सर्दी जुकाम वैसे तो एक आम समस्या है जिसे हम सब बहुत ही साधारण या छोटी सी समस्या समझते हैं, लेकिन सर्दियों में यह सबसे बड़ी और खतरनाक समस्या बन जाती है। दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि सर्दियां शुरू होते ही बच्चों से लेकर बड़े बूढ़े भी इस समस्या के शिकार हो जाते हैं। बार बार छींके आना, नाक से पानी बहना और कभी कभी तो सांस लेने में भी परेशानी होती है। परेशानियों से छुटकारा पाना है तो उठाइए कॉपी और पेन और नोट कीजिए हमारे यह अचूक नुस्खे, जिनको अपनाकर आप कुछ ही घंटों में इन परेशानियों से निजात पा सकते हैं। नुस्खा नंबर 1, थोड़ा सा सरसों का तेल लें। इस तेल में लहसुन की 4-5 गांठें डाल लें और इस तेल को पकने के लिए गैस पर रख दीजिए। जब लगने लगे कि लहसुन का अर्क तेल में आ चुका है तो गैस को बंद कर दें और तेल को ठंडा होने के लिए रख दें। जब यह तेल ठंडा हो जाए तो इसे बंद नाक और छाती पर 2 या 3 बार लगाने से तुरंत आराम मिलेगा और बंद नाक भी खुल जाएगी। नुस्खा नंबर 2, दोस्तों, हल्दी एक ऐसी औषधि है जो लगभग सभी के घरों में आसानी से मिल जाती है और जो सभी बीमारियों में लगभग काम आती है। हल्दी सर्दी जुकाम में रामबाण का काम भी करती है। 1 चम्मच हल्दी को भूनकर उसे दूध में डालकर पीने से सर्दी जुकाम में बहुत फायदा मिलता है। इसे सुबह शाम लेने से तुरंत राहत मिलती है। आप चाहे तो इसमें 2 या 3 बादाम भी पीसकर डाल सकते हैं। ऐसा करने से इसकी ताकत और भी ज्यादा बढ़ जाती है। नुस्खा नंबर 3, 1 चम्मच अदरक का रस लें। इसमें 1 या 1.5 चम्मच शहद मिला लें और चुटकी भर हल्दी भी इसके अंदर मिला सकते हैं। इस मिश्रण को सुबह शाम चाट कर खाने से पुरानी सर्दी जुकाम में बहुत जल्द आराम मिलता है और साथ ही खांसी अगर है तो वह भी ठीक हो जाती है। नुस्खा नंबर 4, जीरा सभी के घरों में आसानी से मिल जाता है। 1 चम्मच जीरे को धीरे धीरे चबाकर सुबह शाम खाने से सर्दी जुकाम में बहुत ही फायदा मिलता है। यदि आप चबाकर नहीं खा सकते हैं तो इसका एक दूसरा विकल्प भी है। 1 कप पानी लीजिए, उसमें 2 चम्मच जीरे को डालकर पकाएं। जब यह पकते पकते आधा रह जाए तो इसे छान लें और गुनगुना करके पिएं। ऐसा करने से सर्दी जुकाम में तुरंत राहत मिलेगी। नुस्खा नंबर 5, 2 चम्मच तुलसी के रस में 1 चम्मच शहद व 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर पीने से सर्दी जुकाम मानो कुछ ही घंटों में छूमंतर हो जाता है। दोस्तों, ये थे हमारे असरदार नुस्खे। तो अगर आपको भी कभी सर्दी जुकाम की समस्या हो तो हमारे ये नुस्खे अपनाकर आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि इन नुस्खों का इस्तेमाल करके आपको ढेर सारे फायदे होंगे और यदि आप चाहते हो कि हम और भी काफ़ी सारी समस्या या उनके समाधान को लेकर आपके सामने फिर से उपस्थित हुए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे साथ हमेशा जुड़े रहें। धन्यवाद।